ले तो 2 ले, 16 चक्का ही ले। और एक मेरा सब्सक्राइबर भाई अभी मिल गया मेरे को, ये भी सब्सक्राइबर। थोड़ा इसमें हल्दी नहीं डाला है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, जय जोहार। मेरा नया वीडियो में आप लोग का फिर से स्वागत है दोस्तों। और सुबह का इसमें 8 बज रहा है, काफ़ी तेज़ धूप चेहरे में पड़ रहा है। अभी तो मेरा ट्रक लोड नहीं हुआ है, 36 घंटा हो गया है। और ट्रांससेट का भी सुबह सुबह 2 बार कॉल आ गया था, क्या हुआ, लोड हुआ कि नहीं हुआ बोल के। तो मैं भी बोला कि अभी तक तो लोड नहीं हुआ है। बोला ट्रांसपोर्टर से बात हुआ था, बोला तो वही रात को बात किया था, उसके बाद नहीं किया हूँ। बोला एक आध बार देख लेना, 8-9 बजे के बाद में बात करके बोला ठीक है। बोला दोस्तों, आप लोग का मतलब सब्सक्राइबर भाई लोग का मेरे पास कमेंट आया है कि मैं ट्रक लूँ कि न लूँ बोल के। तो मैं तो यही बोलूँगा, अगर आपके पास क्षमता है ट्रक को चलाने के लिए तो आप ले सकते हैं दोस्तों। लेकिन ले तो 2 ले, 16 चक्का ही ले। उसमें मतलब माल भी ठीक ठाक मिलता है। अभी 16 चक्का का मार्केट है दोस्तों। और 2 लेने से क्या होता है कि मतलब 2 ट्रक मतलब चलते रहता है, तो मतलब उसमें क्या रनिंग बना रहता है। एक का किस्ती पटाते हैं या मोबिल तेल, ये जो भी खर्चा होता है एक का होता है, और एक में मतलब बचता है, उसमें किस्ती उस्ती के लिए थोड़ा होता है। एक ही में जिसे ले लिए तो उसी में किस्ती करना है, या उसी में ड्राइवर को पेमेंट करना है, हेल्पर को पेमेंट करना है, ये सब के लिए थोड़ा एक में थोड़ा दिक्कत हो जाता है नया गाड़ी में। तो 2 लेने से ठीक रहता है वो भी, लेकिन 16 चक्का, अभी 16 चक्का का मार्केट है। और ट्रक ज़्यादा करके तो मतलब जैसे ट्रांसपोर्टिंग में भी जुड़ा रहना चाहिए। मतलब आपका जान पहचान है कि नहीं, माल मिलना चाहिए। नहीं तो पता चल रहा है नया ट्रक ले लिए, 4 दिन 5 दिन 15 दिन तक जिसे खड़ा हो जाता है, तो उसमें फिर पॉकेट से किस्ती लगाना पड़ जाता है। एक है तो भी दिक्कत है, 2 है तब भी दिक्कत है। तो आप लोग को मतलब ट्रांसपोर्ट लोग से जान पहचान है तो अब ले सकते हैं। तो मैं तो यही बोलूँगा, आपका पास अगर क्षमता है ट्रक को चलाने के लिए तो आप ले सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी थोड़ा ब्रश व्रश घींचते हैं, फिर चाय पीने जाएंगे। दोस्तों इस समय 10 बज रहा है और हम लोग खाना को ही नाश्ता के रूप में बनाए थे। मतलब उधर की मैं तो बताया हूँ कि किचन तरफ खाना बनता है, तो हम लोग को वीडियो बनाने में दिक्कत होता है। तो हम लोग उधर ही खाना बनाए और सामान को मतलब देख रहे हैं कि ऑर्डर तो नहीं है, अभी तक नहीं निकला, इसलिए मतलब कितना लाएंगे ले जाएंगे बोल के वहीं किचन में ही बगल में बैठ के खा गए। तो खाने का भी हम लोग वीडियो नहीं बनाए। अभी खाना वाना हो गया है। तो अब आज गाड़ी खड़ा होकर 2 दिन हो गया, 24 घंटा हो गया, तो काफ़ी गंदा हो गया। इधर शीशा उषा को देखे एक ही जगह रह के, और इधर अंदर भी नीचे भी बहुत मतलब गंदा है। तो सबको सफाई करते हैं अभी। रोहित भी गया है अभी बर्तन धोने, बर्तन धो के आता है, फिर तब तक मैं अकेले भी मेरे से हो जाएगा। सफाई करने क्या है, बोनट को उठाना है, थोड़ा ब्रश नया लिए हैं, ब्रश नहीं रहने के चलते हम लोग गाड़ी को सफाई नहीं कर पा रहे थे। ब्रश जो है लिया हूँ मैं, ये नया है, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ जिसे गाड़ी खड़ा हो जाता है तो काफ़ी जिसे गंदा होता है, आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये अभी मैं बनवाया था केबिन को, ये सब नया बनवाया था, छत को नहीं उजाड़ा था। तो देखिए काफ़ी जाला लग गया है, यही ब्रश नहीं रहने के चलते। इधर दिखा ब्रश जला सबको, ब्रश रहता है तो इसी से साफ करते हैं, कपड़ा से नहीं होता है सही से, ये सब जाला सबको हटाते हैं। और ये जो सीट कवर जो बना दिया है बहुत बेकार बना दिया है। मैं उसको बोला था जबकि धोने वाला बना देना, तो इसी में रिपीट मार दिया ये सब, तो अब इसको धोने ही नहीं बनता। अब देखिए कितना करता है ये देखिए, इसको सीट को खोल लिए, काफ़ी गंदा हो गया दोस्तों। देखिए कितना कचरा है, ये ब्रश नहीं था तो सही से साफ नहीं हो रहा था, और गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। बहुत कचरा हो गया है ये यही सब कपड़ा सब में बैठता है, नाक सब में घुसता है, यही कचरा सब, इसी में सर्दी खांसी होता है। इतना कचरा
पानी मारने से भी नहीं निकलता है, ये सब बैठे रहता है, फिर सूखता है, फिर सूखने के बाद फिर वैसी हो जाता है। दोस्तों ये तो हो गया, अच्छे से साफ सफाई हो गया। इसको मैं बंद करता हूँ। वजन है, काफी वजन है दोस्तों। मैंने तो देखिए इसमें रिपीट मार दिया, ये देखिए, ये इसको हम क्या खोल के धोएंगे, ये कवर बनाया है, जबकि ये है रेक्जीन। उसके बाद इसको मार दिया, ये धोने बनता नहीं है, ये काफ़ी गंदा है धुला। मिल गया है दोस्तों। ये यहाँ पे का ढक्कन है, गाड़ी बना दिया है, इसको कबाड़ी हो गया, इसको फेंका जाएगा। गाड़ी बना दिया है मिस्त्री दोस्तों। ये कितना धुंधा है, जाला लग गया है, जाला जाला है। काफी जाला लग गया था दोस्तों, बनाया था उस समय, उसमें पॉलिश भी नहीं किया था। इंजन में पूरा जंग खा रहा है, ये भी पूरा कचरा होके झड़ता है। इसको खोलते हैं, इसको कल निकाले थे, रोहित को पीछे बांधा है, ये सब पाना तो गिर जाएगा। वो मेहनत ढंग से नहीं करता है दोस्तों, लापरवाही टाइप का है वो। इसको कल बताया था, ठीक है, पाना गिरेगा इधर, अब बांध के रखा है इधर, जब उधर अंदर में गिर के रह जाएगा, फिर जिस समय खोजना रहेगा उस समय मिलेगा नहीं। ये इसको थोड़ा खोलेंगे हम लोग, इसमें गंदा हो गया है, बारिश का समय। 16-15 लगेगा, 12-13 को लगा के देखता है। 12-13 पकड़ लिया। इसमें साबुन रखा था, इसमें बारिश में चूता है तो साबुन पूरा गीला हो गया। ये देखिए कैसे हो गया है। दोस्तों सफाई करते करते तो 3 बज गया, हम लोग को काफ़ी गंदा था, सभी तरफ का हटा के मतलब साफ़ किए। पानी मारना पड़ेगा कल बाहर में जाके। और दोस्तों गाड़ी को सफाई रखना चाहिए, ये हम लोग का घर है, जैसे अपना घर को जहाँ सोते हैं वहाँ मतलब डेली झाड़ू लगाते हैं, उस तरह ये हम लोग का घर है। ड्राइवर लोग का ट्रक ही मतलब गाड़ी ही घर होता है, इसलिए सफाई करना चाहिए। और दोस्तों जैसे कि हम लोग, मैं जिस समय मैं हेल्परी कर रहा था उस समय मतलब बहुत सफाई रखना पड़ता था। अगर नहीं सफाई करने से मेरा जो उस्ताद थे वो थोड़ा डांटते थे, इसलिए एक बार 2 बार बता दिया कि ऐसे ऐसा करना है। तब से मैं डेली कर रहा था, हर 2 दिन 3 दिन डेली, जैसे मतलब जहाँ गाड़ी खड़ा हुआ मौका मिला तो तुरंत पौधान झाड़ता, बुनट को झाड़ता। फिर पहले का तो एस गाड़ी था, मैं एस गाड़ी में सीखा हूँ दोस्तों। और एस गाड़ी का जैसे बुनट उठा के मतलब खाली नहीं बैठे रहता था, मैं बुनट को उठाता, पूरा कपड़ा लेके इसे ये कपड़ा लेता, पूरा इंजन को साफ करता और मस्त बढ़िया सफा कर रहा था, दिखने भी मस्त दिख रहा था। अब आजकल का तो अगर वैसा काम बोल दिया जाएगा तो 2 या 3 दिन रहेगा, तीसरा दिन में भग देगा, ऐसा होता है। तो ज़्यादा काम भी नहीं बताते हैं। और अभी काफ़ी गंदा था, सफाई तो हो गया दोस्तों, तो अभी आराम किया जाए। तो ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं। अगर ऑर्डर का रहेगा तो ट्रांसपोर्टर कॉल करके बताएगा लोडिंग में चल जाओ अंदर बोल के,
तब तक थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, रेस्ट करते हैं। दोस्तों इस समय 5 बज रहा है। हम लोग सफाई करने के बाद सो गए थे, तो फिर अभी उठे हैं तो 5 बज रहा है, देखे घड़ी को। और ये सब तो सुबह ही सफाई किए थे। फिर देखिए गाड़ी खड़ा में पूरा गंदा हो गया है। और अभी तक तो ऑर्डर नहीं पता चला है, पता नहीं ऑर्डर है कि नहीं है। और ये मेरा सब्सक्राइबर भाई अभी मिल गया मेरे को, ये भी सब्सक्राइबर है, मेरा वीडियो देखते हैं। अच्छा लगता है मेरा वीडियो? हाँ, बहुत अच्छा लगता है। बताओ उधर भाई लोग को। हाँ, बहुत अच्छा लगता है। बहुत दिन से इसका वीडियो देख रहा हूँ, बहुत अच्छा लगता है। सब बढ़िया ना? हाँ, सब अच्छा। तो कहाँ का लोड कर रहे हो? करेंगे छत्तीसगढ़ का लोड करेंगे, क्योंकि ज़्यादा आपका। तो यहाँ बराबर चलते हो? बराबर चलते हैं। अच्छा, मैं तो आज देख रहा हूँ। लेकिन नहीं, आपका वीडियो बराबर देखते हैं तो आज तक से देख रहे हैं। अभी बीच में नहीं मिलता, आप तो मेरे को भूल जाते हैं। तो अभी लोडिंग का क्या हुआ? लोडिंग का बहुत पोजीशन खराब है। कैसे में? अब कैसे में सीमेंट का रेट बढ़ गया, तब बाकी लोग नहीं मंगा रहे हैं। तो ठीक है भाई, ये भी एक मेरा सब्सक्राइबर भाई है, इससे मिलकर मेरे को अच्छा लगा। और देखिए काफ़ी पार्किंग जाम है भाई, जो भाई बोले कि ऑर्डर नहीं है, इस चलते काफ़ी जाम है पार्किंग। तो ठीक है दोस्तों इसमें रात का 9:30 बज गया है और हम लोग का खाना निकल चुका है। एक दाल है और एक भिंडी है। तो हम लोग खाना बनाने का वीडियो नहीं दिखाया दोस्तों, मैं बताया हूँ कि किचन में डिस्टर्ब होता है। तो ठीक है, खाते हैं। चलो रोहित, खा के बताओ तो कैसे बना है? ठीक है, मस्त है। रोहित थोड़ा इसमें हल्दी नहीं डाला है। हाँ, हल्दी का कम कर दिया, थोड़ा इसलिए सादा दिख रहा है। तो ठीक है, हम लोग खाते हैं। बढ़िया है, भिंडी सब्जी बढ़िया बना है। तो ठीक है दोस्तों, खाया जाए। दोस्तों खाना तो हम लोग का हो गया और रात का 10:30 बज गया। अभी ऑर्डर भी नहीं निकला है, अभी तो हम लोग सोएंगे। ऑर्डर नहीं निकलता है दोस्तों, या गाड़ी नहीं चलता है तो हम लोग को ब्लॉग बनाने में बहुत दिक्कत होता है। पार्किंग में मतलब गाड़ी में खाना बनाने नहीं देता है, खाना बनाने का भी नहीं दिखा पा रहे हैं आप लोग को। और ऑर्डर निकल नहीं रहा है कि हम लोग रास्ते में या कहीं जाते आते समय हम लोग खाना बनाते हैं, आप लोग को दिखाएं। किचन में तो देखते हैं, मतलब देखे हैं कोई वीडियो में आप लोग, कोई सा भी वीडियो में जो कि बहुत शोर शराबा होता है, इसलिए वहाँ का हम लोग वीडियो नहीं बनाते हैं। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो को एंड किया जाए। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए दोस्तों, और मेरा वीडियो को देखते रहें। और नए हैं तो मेरा वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। गुड नाइट, शुभ रात्रि।